Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone. तू आती है गगन से हवाएं आशिक बीतते आशिक तोमर भाई क्या कर रहे हो यार? उंगली चटका रहा हूं, फिंगर क्रैकिंग कर रहा हूं। अच्छा नहीं यार, फिंगर क्रैकिंग नहीं करनी चाहिए, इससे बहुत क्या प्रॉब्लम आ सकती है। और ये फिंगर क्रैकिंग आपको लगता है कि रिलीफ देती है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। रिलीफ देती है लेकिन उसके कुछ साइंटिफिक रीजन है, वो तथ्य है, वो सीख लो, फिर आप अपने आप डिसाइड कर लेना कि हमें फिंगर क्रैकिंग करनी है। देखा आपने कि कैसे वो तोमर जी फिंगर क्रैकिंग कर रहे थे और उनको सजेशन देने के लिए आते हैं हम और बताते हैं। तो गाइज इस वीडियो में हम यही बताएंगे कि आपको फिंगर क्रैकिंग करनी चाहिए या नहीं और उसके साइंटिफिक तथ्य क्या हैं, इस वीडियो में क्लियर करूंगा। वीडियो को अंत तक देखते रहिए दोस्तों। ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टेड और आपके लाइफ की हेल्पफुल, उसके पोर्टफोलियो के लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो गाइज वॉच, दिस इज सरबजीत तोमर एंड यू वॉचिंग यार सरबजीत टीवी। इस वीडियो में ये बताएंगे आपको कि जो फिंगर क्रैकिंग करते हैं उसका बेसिक प्रोसेस क्या होता है। जब हम फिंगर क्रैक करते हैं तो उसमें साइंटिफिकली क्या एक्शन करते हैं और क्या रिएक्शन होता है और उससे क्या क्या खामियां होती हैं। सो गाइस बेसिकली जो फिंगर क्रैकिंग है, जब हम कभी फील करते हैं कि हम अनकंफर्टेबल हैं या हमारे स्ट्रेस सा फील हो रहा है बॉडी में, तो हम क्या करते हैं, अपने बॉडी पार्ट्स या फिंगर्स को पकड़ के यूं करते हैं, पता नहीं किस किस तरीके से फिंगर क्रैक करने की कोशिश करते हैं। ये रहा फिंगर क्रैकिंग का प्रोसेस जो हम लोग नॉर्मली करते हैं। इसमें क्या होता है, जब आप फिंगर क्रैक करते हैं तो ये जैसे फिंगर है, आपने इसको स्ट्रेच किया तो इसके जो बोन जॉइंट्स होते हैं, जो ये जॉइंट्स होते हैं, इन जॉइंट्स के बीच में एक लिक्विड होता है। वो लिक्विड, उस लिक्विड को हम लोग कहते हैं साइनोवियल फ्लूइड। वो हमारे बॉडी पार्ट्स के जो जॉइंट्स उन सब में गैप को फिल करता है, उस गैप को फिल करता है। गैप में ही फिल क्यों होता है? इसके लिए जिस तरीके से हम मशीनरीज में देखते हैं, ऑटोमोबाइल्स में, किसी भी मशीनरीज में देखते हैं कि उसमें लुब्रिकेशन के लिए उसमें ग्रीस या मोबिल का यूज किया जाता है, ठीक वैसा ही प्रोसेस यहाँ पे भी होता है कि साइनोवियल फ्लूइड जो होता है वो हमारे बोन्स के जॉइंट्स को फिल करता है और लुब्रिकेशन प्रोवाइड करता है, हमारी बॉडी पार्ट के मूवमेंट में हेल्प करता है, फिनिशिंग आती है, शार्पनेस रहती है उसको मूवमेंट करने के लिए। तो गाइस जब आप फिंगर क्रैकिंग करते हैं तो आपने बॉडी पार्ट्स को, जो पार्ट्स है, जो फिंगर है, आपने उसको स्ट्रेच किया और उसमें एक खटाक सी आवाज आती है। वो आवाज किसकी होती है? वो आवाज होती है जो साइनोवियल फ्लूइड होता है, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड एंटर करके एक बबल बनाती है, ठीक है। वो बबल्स बनाती है, वो बबल आपके जॉइंट्स के बीच में ठीक उस तरीके से काम करते हैं जैसे लुब्रिकेशन या कहीं मूवमेंट पार्ट। आप इस इमेज में भी देख सकते हैं कि कैसे बबल्स बने हुए हैं। ये बबल्स हेल्प करते हैं हमारे बॉडी पार्ट्स को मूवमेंट करने के लिए। आपको जो फिंगर क्रैक करने का जो चस्का लगा होता है ना, उससे लगता है आपको रिलीफ फील हो रहा है, मेरे को रिलीफ मिल रहा है, स्ट्रेस दूर हो रहा है, ठीक है, होता है। आप फिंगर को खींचेंगे और वो बबल्स फूट जाएगा। वो बबल जैसे ही फूटेगा आवाज आती है कटाक से, आपको लगता है कि फिंगर क्रैक हुई, मेरे को स्ट्रेस रिलीज हो गया। सो गाइस ये तो सही है, स्ट्रेस रिलीज होता है, लेकिन बहुत सी रिसर्चों में ये पाया गया है कि रिसर्च, एक बंदे जो थे उन्होंने 50 इयर्स तक अपनी फिंगर क्रैकिंग कंटिन्यू रखी तो उससे इफेक्ट कुछ ज़्यादा नहीं पड़ा, लेकिन बशर्ते 3 चीज़ों में प्रॉब्लम आई। एक तो जॉइंटलेस की प्रॉब्लम थोड़ी सी बढ़ने लगी, दूसरी जो बॉडी पार्ट्स के मूवमेंट है वो डाउन हो गए, उतने मूव नहीं कर रहे थे, बिकॉज ऑफ साइनोवियल जो फ्लूइड होता है वो कम हो जाता है। जब आप क्रैकिंग करेंगे तो कम हो जाता है, जो क्रैक करते हैं तो बबल फूट जाता है, वो बबल दोबारा से जनरेट होने में गाइस 20 मिनट्स मिनिमम और मैक्सिमम 30 मिनट्स का टाइम लेता है।
उसके बाद आप फिर से क्रैक करने का मजा ले सकते हैं। ठीक है, क्रैकिंग स्टार्टिंग में जब आप बाल्यावस्था या अडल्ट हैं, ठीक है, तब तो आपको इस चीज का कोई इफेक्ट आप रियलाइज नहीं कर सकते, पता नहीं चलता है। लेकिन जैसे जैसे आप उम्र में आगे बढ़ते हैं तो आपको इस चीज का थोड़ा सा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। जैसे बॉडी पार्ट्स के मूवमेंट में दिक्कत आएगी, वृद्धावस्था है, लोग बोलते हैं वृद्धावस्था है। तो छोटी छोटी कुछ गलतियां जो लाइफ में हमको प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं। तो गाइस ये था बेसिकली पूरा प्रोसेस कि फिंगर क्रैकिंग में क्या रिएक्शन होता है और उसको क्यों होता है, आवाज क्यों आती है, बबल्स के कारण, और हमारे जो जॉइंट्स के बीच में जो फ्लूइड रहता है वो साइनोवियल फ्लूइड होता है जो मेरी बॉडी को मूवमेंट करने में हेल्प करता है, जस्ट लाइक ए मोबाइल और ग्रीस। ठीक है गाइस, अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन जानकर बहुत अच्छा लगा और आपको लगता है कि इन्फॉर्मेशन आपकी लाइफ के लिए बहुत ही हेल्पफुल है, तो गाइस हमारे वीडियोस को लाइक करें और इसे शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारे से